एक दफा की बात है, एक जंगल में एक हाथी का बच्चा और शेर का बच्चा रहता था। हाथी का नाम था ट्रंकी और शेर का नाम था लियो। ट्रंकी और लियो पूरा दिन साथ खेलते थे और साथ रहते थे। वो दोनों मिलकर बहुत सारी मस्तियाँ करते थे। ट्रंकी और लियो की दोस्ती पूरे जंगल में मशहूर थी, क्योंकि पूरे जंगल के जानवर इन दोनों की दोस्ती को बहुत पसंद करते थे। एक दिन वो दोनों जंगल में घूमने निकले थे और देखते हैं क्या कि एक दरख्त पर छोटा सा तोता बैठा होता है जो अपने खानदान से अलग हो चुका होता है, और उस तोते का नाम होता है मिट्ठू। लेकिन मिट्ठू बहुत उदास होता है क्योंकि मिट्ठू अपने खानदान से अलग हो चुका होता है।